जंगल में भीषण सूखा पड़ा। सारे जानवर परेशान थे। एक बड़ा भालू तालाब को देखकर बोला, इतना बड़ा काम मैं भी नहीं कर सकता, कौन करेगा ये सब। तभी एक नन्ही चिड़िया अपनी छोटी चोंच में पानी की बूंद लाकर डालती है। भालू हंसता है, इतनी सी बूंद से क्या होगा। चिड़िया मुस्कुराती है, शुरुआत कोई तो करे, बूंद बूंद से ही तालाब भरता है। भालू सोचता है, फिर खुद भी काम में जुट जाता है। धीरे धीरे सब जानवर साथ आ जाते हैं। तो इस को अमत अने सीख, अगर इरादा सच्चा हो तो कोई भी छोटा नहीं होता। जंगल में भीषण